बाइक का लाइसेंस है जान दे ना जाओ ना ये देखिए ये पहली बार ड्राइविंग कर रहे हैं हमारे हरिकेश जी। हॉर्न बजाना आता है इन्हें अच्छे से। लाइटें चालू कर लेते हैं। लाइट भी चालू कर लेते अबे ठोकरे करके माफ करो चलान दे माई ला हरिकेश कर जा रहा तू जा ये दिखे मार चलो भी नहीं चलान दे मेरा सीधी कर यार यार मैं बार बार गप्पा दे देता हूँ। साइड दिखा सीधी चल रही है वो साला वो टायर बचा वो वास्ता भाई अरे बैटरी पूरी डिस्चार्ज कर देंगे। वो दीदी जी बकरे